जंगल में एक बड़ा और ताकतवर हाथी रहता था। उसे अपनी ताकत पर बहुत घमंड था। एक दिन वो पेड़ के पास खड़े छोटे तोते को डराने लगा। तोता प्यार से बोला, ताकत से नहीं, समझ और दया से दिल जीते जाते हैं। कुछ दिनों बाद जंगल में भयानक आग लग गई। हाथी चारों तरफ से घिर गया और डर गया। तभी वही छोटा तोता उड़कर आया और नदी से चोंच में पानी लाकर आग बुझाने लगा। बाकी पक्षी भी उसके साथ जुड़ गए। हाथी बच गया और शर्मिंदा होकर बोला, आज मुझे समझ आया, छोटा हो या बड़ा, हर कोई काम आता है। तभी तोता और हाथी रोने लगते हैं क्योंकि उसे कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।